अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हमारे पास आया है A71 सैमसंग। दोस्तों ये जो है ना, ये हम इसको चार्ज लगा रहे हैं, ना ही ये चार्ज उठाता है और ना ही ये जो है ना कुछ शो कर रहा है। हमने इसको चार्ज लगाया है, ये कस्टमर का कहना है कि ये खुद चलते चलते बंद हुआ है। और अब हम इसको जो है ना सबसे पहले टीयर डाउन करेंगे, चेक करेंगे, ओपन करेंगे कि इसमें इशू क्या है, ये क्यों नहीं कर रहा है चार्ज। और कस्टमर का कहना है कि इसकी बैटरी भी चार्ज थी, बहरहाल ये है कि उनसे ये गिरा हुआ है, ये चार्ज नहीं कर रहा। और अब हमने जो है ना इसको सबसे पहले इसको सिम ट्रे इसकी सिम ट्रे रिमूव कर लेनी है। सबसे पहले हम इसकी सिम ट्रे रिमूव करेंगे। सिम ट्रे रिमूव करने के बाद दोस्तों हमने इसको जो है ना सबसे पहले अब इसको इसको हम दोस्तों स्प्लिटर की मदद से हीट अप करेंगे। स्प्लिटर की मदद से हमने इसको हीट अप कर देना है। या कि आपके पास हीट गन होगी, इसकी बैक कवर को हमने स्प्लिटर की मदद से हीट करना है। और ये हीट होने के बाद जो ना हम इसको उतारेंगे, इसके बैक कवर उतारेंगे। अभी ये हमने स्प्लिटर की मदद से हमने इसका बैक कवर उतारना है। ये यहाँ से हीट होगा और हम इसको जो ना आराम सुकून से इसका बैक कवर उतार देंगे। और आपके पास अगर हीट गन हो तो आप हीट गन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे इसका बैक उतार सकते हैं बहुत ही ईजीली। मैं आपको चलते हुए अभी ये बताता हूँ। अभी हम इसको जो ना हीट गन की मदद से उतारेंगे। ये हमने इसको हीट अप कर दिया है। अब ये दोस्तों हीट अप हो चुका है। अब हमने इसको जो ना यहाँ से पुल डाउन स्पून से यहाँ से उतारना है। हमने कोई भी पेपर ले लेना है, हमने इसको बड़े आराम स्पून से इसको उतार देना है दोस्तों। ये अब हम ये देखें, ये अब बड़े स्पून से ही उठ रहा है। हीट अप हुआ हो तो फिर बड़े इजीली ये उड़ जाता है। ये देखें दोस्तों, ये हमारा जो ना ये आराम स्पून से उतर चुका है। अब हमने जो ना इसको दोस्तों इसके स्क्रूज ओपन कर लेने हैं। हम इसको स्क्रूज ओपन करेंगे, उसके बाद जो ना हम दोस्तों इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हम दोस्तों इसको जो ना सारा स्क्रूज ओपन कर लिए हैं। हमने इसके स्क्रूज ये ओपन कर लिए हैं। देखिए दोस्तों, हम इसके स्क्रूज ओपन करने के बाद हमने अब इसको जो ना यहाँ से रिंग से बाहर निकाल देना है। ये दोस्तों ये देखें, बहुत ही इजीली हमने इसको निकाल दिया है। लेकिन यहाँ पे तो इसकी बैटरी भी जो है ना बिल्कुल क्लियर लगी हुई है और स्ट्रिप भी क्लियर लगी हुई है। ये हमने जो है इसकी स्ट्रिप भी क्लियर लगी हुई है, लेकिन फ़ोन जो है ना यहाँ पे हमने फिर से चार्ज पे लगा देना है। लेकिन ये चार्ज अभी कुछ भी शो नहीं कर रहा। काइंडली सबसे पहले हमने दोस्तों ये करना है कि हमने इसकी ये लॉन्ग स्ट्रिप चेंज कर देनी है। ये लॉन्ग स्ट्रिप जो है ना हमने इसकी चेंज कर देनी है, ये रिप्लेस करनी है। हमने लॉन्ग स्ट्रिप इसकी हमने रिप्लेस करनी है। ये सबसे पहले हम इसको चेक करेंगे कि लॉन्ग स्ट्रिप का इशू है। चार्जिंग स्ट्रिप तो हमें सही लग रही है, लेकिन इसमें ज़्यादातर लॉन्ग स्ट्रिप का भी इशू आ जाता है। दोस्तों हम सबसे पहले हम इसकी लॉन्ग स्ट्रिप चेंज करके देखेंगे, क्योंकि ये लॉन्ग स्ट्रिप इसकी जो है ना इसमें ज़्यादातर इशू आता है और ये काम छोड़ देते हैं। ना ही फ़ोन पावर ऑन होता है और ना ही जो है ना दोस्तों ये चार्ज करता है। और सबसे पहले हमने दोस्तों हमने इसको जो ना यहाँ से अब ये इसकी स्ट्रिप उतार दी है, ये चेंज कर दी है हमने। हमने दोस्तों सबसे पहले हमने इसको हमने यहाँ से यहाँ से ये चार्ज कर लेना है। यहाँ से हमने इसको चेक कर लेना है कि आया ये अब चार्जिंग करता है या नहीं करता। और दोस्तों अब हमने इसका वेट करना। और ये देखें दोस्तों, ये क्लियर हो चुका है। ये इसमें जो है ना ये स्ट्रिप की मदद से ये डिस्प्ले या चार्ज नहीं कर रहा था, ये स्ट्रिप ख़राब होने की वजह से। और दोस्तों इसमें तो 38% चार्ज है भी, फ़ोन में ऑलरेडी चार्ज भी है।
और ये इसकी स्टिक का इशू था, जो यहाँ से इसकी जो ना फ्लैक्स ख़राब हो गई थी, और ना ही ये चार्ज कर रहा था, ना ही ये जो ना ऑन हो रहा था। तो दोस्तों हमने इसकी स्टिक चेंज कर ली है काइंडली, अब वर्किंग वेल कर रहा है, बिल्कुल ओके है। अब हमने जो है इसका प्रॉब्लम हल हो चुका है, और हम इसको जो ना बंद करेंगे। यहाँ से हमने इसको पैक कर दिया है दोबारा से। हम इसको पैक करने के बाद फिर से चेक करेंगे कि ये काम कर रहा है या नहीं। ये हमने इसको चेक किया है, दोबारा चार्ज पे लगा दिया हमने। अब ये हमने रिंग में फिट कर दिया है। रिंग में फिट करने के बाद ये देखें प्रॉपरली चार्ज उठा रहा है, और ये डन हो चुका है। अब हमने इसको स्क्रू लगा के फिट कर देना है। काइंडली हमारी जो थी ना, ये इसकी लॉन्ग स्ट्रिप जो थी वो ख़राब थी। लॉन्ग स्ट्रिप ख़राब होने की वजह से इसने चार्जिंग जो ना करना छोड़ दी थी, लिहाजा अब जो है ना ये बिल्कुल प्रॉपर चार्ज कर रहा है। ये हमने चेंज की है इसकी। उसके बाद हमने ये अब इसको पुल डाउन, अब इसको हमने बंद कर देना है, क्लोज़ कर देना है दोस्तों। अभी हमारा जो ना ओके हो चुका है।